नमस्कार, मेरी हेल्दी लाइफ में आपका स्वागत है। आज हम सौंफ यानी कि वरियाली और लौंग की चाय बनाएंगे। ऐसे तो इस चाय के बहुत सारे लाभ हैं, लेकिन पहले चाय कैसे बनती है वो हम देखेंगे। चाय बनाने के लिए सबसे पहले हमें 2 स्पून जितनी सौंफ चाहिए। जो यहाँ मैंने रेगुलर यूज़ करते हैं वो वाली स्पून ली है। 5 से 6 हमें लौंग लेने हैं। 1.5 स्पून जितनी मैंने यहाँ खड़ी शक्कर ली है, वो अपने टेस्ट के मुताबिक रहेगी। आप ज़्यादा मीठा चाहते हो तो ज़्यादा ले सकते हो, कम तो कम। खड़ी शक्कर की जगह पर हम शहद यानी हनी भी ले सकते हैं। यहाँ हमें नींबू भी चाहिए। बड़ा नींबू हो तो आधा लेंगे और छोटा हो तो 1 नींबू पूरा लेंगे। हमें वरियाली और लौंग को सुबह में जैसे हमें चाय पीनी है तो रात को 1 गिलास पानी में भिगोना होता है, लेकिन आप इंस्टेंट चाय बनाना चाहते हो तो सौंफ और लौंग को मिक्सर में इसे पीसकर पाउडर बनाकर भी यूज़ कर सकते हो। अब हम इसे उबालेंगे। इसमें आधा कप पानी और डालेंगे। पाँच से 7 मिनट तक हमें इसे उबालना है। इस चाय को पीने से रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ती है। वेट लॉस में भी काफ़ी लाभदायी है। पाचन क्रिया को ठीक करती है और पेट का भारीपन भी दूर होता है। जुकाम और खांसी दूर हो जाते हैं इस चाय को पीने से। बुखार में चाय गरम गरम पीने से तेज बुखार कम हो जाता है, इसीलिए तो टाइफाइड में इस चाय का सेवन लाभदायी है। गले में से कफ सरलता से बाहर निकल जाता है। अच्छी तरह से उसे हिलाते रहेंगे। जैसे जैसे चाय गर्म होती जाएगी उसका कलर ग्रीन जैसा हो जाएगा। अब थोड़ी सी चाय उबलने लगे तब इसमें खड़ी शक्कर डाल देंगे। आप शहद लेना चाहते हो तो शहद को कभी भी इसमें गर्म पानी में न डालें। शहद लेना है तो जब ग्लास में हम उसे छान ले तभी शहद डालना होगा। चाय उबल चुकी है, अब हम इसे स्ट्रेनर से छान लेंगे। फिर ग्लास नींबू का रस डालेंगे और अच्छी तरह मिक्स। आप खड़ी शक्कर की जगह पर हनी डालना चाहते हो तो इसी टाइम हम डाल सकते हैं। हनी या खड़ी शक्कर के बिना भी चाय उतनी टेस्टी लगती है। इतने सारे लाभ है इस चाय के, तो सुबह की शुरुआत इस चाय से क्यों ना करें। गर्मी, ठंडी या बारिश किसी भी सीजन में इस चाय को पी सकते हैं। घर पर ज़रूर चाय को बनाइए, पीजिए और चाय अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट करना न भूलें। मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। नमस्कार।